हेलो भाइयों और सहेलियों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ भारत 2 जो मोबाइल है, भारत 2 प्लस, जो Q402 प्लस होता है, जो गवर्नमेंट से हमको मिला है, रमन सरकार वाला मोबाइल। इसका ये जो चार्जिंग पॉइंट है होता है, ये यहाँ पर होता है, इसे कैसे चेंज करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप एक स्टार शेप का एक स्क्रू ड्राइवर ले लेंगे। इस स्क्रू ड्राइवर से आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जितने भी स्क्रू हैं 1 2 3 ये सब आप खोल लेंगे। ये देखिए पूरे स्क्रू आप खोल लेंगे इस स्क्रू ड्राइवर से। फ्रेंड एक स्टार शेप का स्क्रू ड्राइवर है। स्क्रू खोलने के बाद फ्रेंड्स ये फ़ोन को हम साइड से यूँ पकड़ेंगे। ये देखिए ये साइड है इसका, यहाँ पर यूँ करके यूँ ऐसे फंसाएंगे किसी भी पिन से, पतली चीज़ से, चिमटी से आप ये कर सकते हैं। धीरे धीरे चारों तरफ इसको ऐसे करेंगे हम। ये देखिए ये अलग हो गया, ये चिमटी अलग हो गई है। ठीक है फ्रेंड्स, ये हमारा पर यहाँ पर ये देखिए चार्जिंग जैक है। सेम ऐसा ही चार्जिंग जैक एक नया मैंने ले लिया है। ये देखिए, अब मैं आपको बताऊंगा कि इसको कैसे चेंज करना है। ये फ्रेंड्स हमारा सबसे पहले हम इसको, ये डिस्प्ले कनेक्टर होता है, इसको अलग कर लेंगे। ये अलग हो गया। ये वाइब्रेटर होता है फ्रेंड्स, इसको अलग कर लेंगे। फिर यहाँ पर एक ऑन ऑफ स्विच होता है फ्रेंड्स, ये देखिए ये कनेक्टेड होता है, इसको अलग कर लेंगे। उसके बाद ये टच कनेक्टर होता है, इसको आप अलग कर लेंगे यहाँ से चिमटी की सहायता से यूँ। ठीक है फ्रेंड्स, ये सब अलग हो गए, ये डिस्कनेक्ट हो गया। अब यहाँ पर फिर कुछ हम चिमटी या किसी चीज़ की सहायता से, ये देखिए इसको, ये 4 लॉक होते हैं, इसको इस लॉक को हम हटाते हैं यहाँ से। ये देखिए फ्रेंड, ये चिमटी की सहायता से मैंने इसे अलग कर लिया है। ये बोर्ड अलग कर दीजिए, ये बोर्ड हमारा रेडी है। ये हमको ये चार्जिंग जैक नया लगाना है फ्रेंड्स। ठीक है, तो सबसे पहले फ्रेंड्स अपन क्या करेंगे, अपन नीचे से हीट मार के इसको लगाएंगे ताकि इसके अंदर जो प्लास्टिक होती है वो गले ना। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम ये जो माइक है और ये वाइब्रेटर है, इसको हम सोल्डरिंग आयरन से अलग कर लेंगे। देखते हैं फ्रेंड, ये सोल्डरिंग आयरन से मैंने माइक को अलग कर दिया फ्रेंड्स। ये माइक अलग कर दिया फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, ये माइक है, ये मैंने अलग कर दिया है। फिर ये वाइब्रेटर है, वाइब्रेटर को भी आप अलग कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये वाइब्रेटर है, ये मैंने अलग कर दिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बोर्ड से मैंने माइक यहाँ से निकाल लिया है, ये वाइब्रेटर निकाल लिया है। अब फ्रेंड्स हम इसको ऊपर से हीट नहीं मारेंगे, नीचे से हीट मारेंगे। अगर आपका ये चार्जिंग जैक ख़राब है तो आप ऊपर से भी हीट मार के निकाल सकते हैं, मगर ऊपर से हीट मारेंगे तो ये डिस्प्ले कनेक्टर में प्रॉब्लम होने के चांसेस रहते हैं। तो हम क्या करेंगे, SMD की सहायता से यहाँ नीचे से हीट मारेंगे। मैं बता देता हूँ आपको कैसे। ये बोर्ड है, इसमें हम चारों तरफ फ्लक्स पेस्ट लगा देंगे थोड़ी सी, ताकि ये आसानी से रिमूव हो जाए। देखिए इस तरीके से ये फ्लक्स पेस्ट मैंने लगा दी है। उसके बाद ये देखिए दोस्तों, ये मैंने ये SMD है और ये मैंने बोर्ड नीचे की तरफ रख दिया है, ताकि मैं यहाँ से यूँ SMD उठा के ये नीचे से आपको इस तरीके से हीट मार के इसको निकालना है। मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से। आपको एक हाथ में चिमटी ले लेना है,
और ये इसे हीट करना है। ये फ्रेंड्स, ये मैंने हीट करके ये निकाल दिया है पुराना वाला चार्जिंग जैक नीचे से। अब मैं नया लगाऊंगा इसमें। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं चार्जिंग जैक निकाल चुका हूँ। चार्जिंग जैक निकालने के बाद ये नया लगाने के लिए मैं एक बार फिर से इसमें फ्लक्स लगा देता हूँ। फ्लक्स पेस्ट जो होती है ये स्मूथली इसमें लग जाएगा। फिर आपको चिमटी से पकड़ना है इसे, ये देखिए कुछ इस तरीके से, और यहाँ रख देना। जैसे ही आप इसे यहाँ रखेंगे ठीक है फ्रेंड्स, मैंने रख दिया इसको। अब ये मैं असेंबली चालू कर रहा हूँ। ये जो असेंबली हीटिंग मशीन होती है, इसे हम नीचे से हीट देंगे और ये पूरा लग जाएगा। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने प्रॉपर तरीके से इसे लगा दिया है नीचे से हीट मार के। आपको ध्यान रहे साइड में हीट मारना है, बीच में नहीं। साइड में हीट मार के ये लग गया है। ये यहाँ पर जो 5 पिन हैं वो भी ठीक से फिक्स हो चुकी हैं। बस आपको करना इतना है कि अगर ये ठीक से फिक्स नहीं हुई तो हम इसको एक बार माइक्रो आयरन से एक बार और इसको रीसोल्ड कर देते हैं फ्लक्स पेस्ट लगा के, ताकि ये प्रॉपर और परमानेंट सॉल्यूशन हो जाए, ताकि कस्टमर की आपको कोई शिकायत ना आए। दिखाता हूँ फ्रेंड्स मैं आपको। ये देखिए फ्रेंड्स, एक लिक्विड फ्लक्स पेस्ट आती है मैक्स कूल की। हम इसको थोड़ा सा यहाँ पर लगा लेंगे और श्योर कर लेंगे कि ये जो पीछे के 5 पॉइंट हैं, पॉजिटिव नेगेटिव एंड डाटा पॉजिटिव एंड डाटा नेगेटिव, प्रॉपर जुड़े हैं कि नहीं, ताकि कस्टमर को वापस प्रॉब्लम ना आए चार्जिंग जैक से। ये लॉन्ग लाइफ फिर आपके लिए फिक्स हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये देखिए दोस्तों, ये एक सोल्डरिंग वायर ले लेनी है आपको। ये माइक्रो आयरन से लेनी है। यहाँ पर हमने फ्लक्स पेस्ट पहले से ही लगा दिया है। उसके बाद मैं इसे हल्के हल्के इसे फिक्स कर देता हूँ। बस फ्रेंड्स, आपको इतना ही करना है। और ये देखिए, ये आपका प्रॉपर फिक्स हो चुका है। और इसके बाद इसको आपको बस थोड़ा सा थिनर या पेट्रोल से वॉश कर देना है। मैं दिखा देता हूँ आपको। ये आप ब्रश लेंगे, ब्रश में आपको एक थिनर मारना है थोड़ा सा, और ये हल्का हल्का इसको साफ कर देना है। ये फ्रेंड्स, ये साफ़ हो गया। ये देखिए एकदम क्लीन और क्लियर हमारा चार्जिंग जैक लग चुका है। इस तरीके से फैन आप भारत 2 माइक्रो मैक्स मोबाइल में चार्जिंग जैक चेंज कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।